सट आया है जो ये देखिए रिकवरी मोड पे जा रहा है। अभी इसे अनलॉक टूल से फ्लैश करेंगे, देखते हैं फिक्स होता है कि नहीं होता। ये फ्लैशिंग से भी हो जाता है। A3 और जो न्यू मॉडल है A3 और C61 सेम होता है, तो इसे फ्लैश करने की ज़रूरत नहीं है। एक बार अनलॉक टूल से देखते हैं होता है कि नहीं तो फिर डायरेक्ट फ्लैश करते हैं इस फ़ोन को। अभी हो रहा है, ये देखिए हमने अनलॉक टूल से फिक्स किया है। अब देखते हैं हमारा फ़ोन उसी तरह हो रहा है कि नहीं हो रहा है। सिर्फ इसमें क्या करना था, देखिए फॉर्मेट पे क्लिक करना है, मॉडल आप चूज़ कर लीजिए, फॉर्मेट पे क्लिक कर दीजिए। अभी चालू हो रहा है, देखते हैं चालू होता है कि नहीं होता। ये देखिए फ़ोन ऑन हो चुका है। देखिए पोको C61 हमने चूज़ किया, ठीक। ये देखिए मॉडल भी आ गया पोको C61, ये शो कर रहा है। ये आपको जाना है, देखिए MTK में गया, आपने प्रीलोडर पे क्लिक किया, प्रीलोडर पे आपने क्लिक किया, यहाँ पे पोको क्लिक किया, प्रीलोडर पे क्लिक किया, इसका डायरेक्ट ऑप्शन है ये DA कस्टम, ठीक। इसमें सेलेक्ट किया, इसके बाद ये सेलेक्ट किया, यहाँ पे क्लिक करके रखा आपने DA में, यहाँ से क्लिक किया, मॉडल आपने चूज़ किया। बस चूज़ करने के बाद बैटरी रिसेट, सेट वॉल्यूम अप डाउन दबा के फ़ोन को डायरेक्ट लगा देना है। ओके, ये देखिए ये देखिए ये फ़ोन ओपन हो गया ना। आपसे अगर प्रॉपर तरीके से काम आता है IC का और आपका सॉफ्टवेयर का नॉलेज है तो आप दिन में अच्छा काम कर सकते हो। टच डिस्प्ले हर जगह लग रहा, आप कुछ काम सीखिए अच्छी। CPU MMC सॉफ्टवेयर हार्डवेयर, देखिए वही फ़ोन है। मैंने कुछ नहीं किया, बस अनलॉक टूल से इसे फॉर्मेट किया। ये प्रॉब्लम काफ़ी मॉडल में आती है, तो आप इसी तरह फिक्स कर सकते हो, प्रॉपर तरीके से चलो। थैंक यू कि ये प्रॉब्लम जा रही थी। ये देखिए प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है भैया, प्रॉपर वर्क कर रहा, ठीक है। आधे घंटे में मैंने काम करके दिया ना, है ना, ठीक। ओके, थैंक यू।